नमस्कार दोस्तों, MS ऑनलाइन स्टडी में आपका स्वागत है। PGI रोहतक में जो स्टेनोटाइपिस्ट के स्टूडेंट्स हैं, पेरेंट्स हैं, तो उनके लिए शॉर्ट एंड ट्रांसक्रिप्शन टेस्ट की डेट आ गई है दोस्तों। तो रोल नंबर वाइज अलग अलग टाइमिंग में है। 16 और 17 तारीख को ये टाइपिंग टेस्ट चलेगा दोस्तों। तो आप अपना रोल नंबर चेक कर सकते हो यहाँ पे जाके। कैटेगरी नंबर क्या है? 7/2018, ग्रुप C, पोस्ट स्टेनोटाइपिस्ट। और ये रोल नंबर है दोस्तों। यहाँ से ये रोल नंबर इनका 16 को है 9 बजे रिपोर्टिंग टाइम, 10 बजे एग्ज़ाम शेड्यूल है। और ये रोल नंबर इनका 16 को 10 बजे 11 बजे एग्ज़ाम होगा, तो एक एक घंटे का एग्ज़ाम है। तो दोस्तों, कैंडिडेट आर रिक्वायर्ड टू क्वालिफाई टेस्ट शॉर्ट एंड इन इंग्लिश एट द स्पीड ऑफ 80 वर्ड पर मिनट एंड ट्रांसक्रिप्शन ऑफ स्पीड 15 वर्ड पर मिनट। 8% मिस्टेक आर परमिसिबल। तो दोस्तों, ये नोटिस आप चेक कर सकते हो और हमारे डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा आपको। और व्हाट्सएप ग्रुप है MS ऑनलाइन स्टडी, उस पर जाके भी आप ये PDF ले सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें चैनल। धन्यवाद।